अच्छा, तो अब हम इडियम्स देखेंगे। एज ईजी एज पाई मीन्स वेरी ईजी, बहुत आसान चीज़। बी सिक एंड टायर्ड ऑफ मीन्स हेट समथिंग, डिटेस्ट, लोथ, और किसी चीज़ को हेट करना। बेंड ओवर बैकवर्ड्स मीन्स ट्राई वेरी हार्ड। बाइट ऑफ मोर देन वन कैन चू मतलब अपने कैपेसिटी से ज़्यादा काम लेना। ब्रोक मीन्स हैविंग नो मनी, अ पर्सन हु इज़ पुअर। Change one's mind means change one's ideas, decide to do something else. Cut it out means stop doing something bad, किसी चीज़ गलत काम को करने को ख़त्म करना. Drop someone a line means send someone letter. You should drop me a line when you reach home. उसके अलावा figure something out means to understand, come to understand. Fill in for someone means do their work while they are away. किसी दूसरे का काम करना is known as fill in for someone.